सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं आपका दोस्त हर्ष और आप देख रहे हैं हर्ष अपडेट ड्राइव। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, इस समय हम गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं और गाड़ी में एक रात के समय ऐसा इसमें इतनी बड़ी प्रॉब्लम आई हुई है कि गाड़ी के पहिए से आवाज़ आ रही है और काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आ रही है। इसमें कंडीशन क्या हुई है, गाड़ी का पहिया इतनी आवाज़ कर रहा है कि हो सकता है, हमें लग रहा है कि कहीं गाड़ी बिल्कुल ही ब्रेक डाउन ना हो जाए, गाड़ी खड़ी ना हो जाए रास्ते में। लेकिन हम गाड़ी को थोड़ा सा, क्या है, रात में मजबूरी है और हम थोड़ा सा आहिस्ता आहिस्ता इस गाड़ी को लेकर के चल रहे हैं। कारण क्या है, आप जैसा देख रहे हैं, कंडीशन ऐसी है कि आप रुक नहीं सकते ऐसी जगह पर। इसलिए गाड़ी जब तक जिस रनिंग कंडीशन में चल रही है उस कंडीशन तक हम इसको लेकर के चल रहे हैं। लेकिन दोस्तों, इसमें आगे क्या दिक्कत है, क्या समस्या है, वो आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको सब समझ में आ जाएगा। उसके बारे में आपको मतलब बिल्कुल डिटेल में बताएंगे कैसे क्या प्रॉब्लम है और आपके साथ ऐसी घटना ना घटे उसके लिए आपको क्या प्रिकॉशन लेना, उस सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो फिलहाल तो अभी हम गाड़ी चला रहे हैं और आप देख रहे हैं रात का टाइम है बिल्कुल एकदम से, और कोई भी देखिए, कोई भी सिंगल पर्सन इस रोड पर नहीं चल रहा है। इस कंडीशन में आप देख पा रहे होंगे। लेकिन आप क्या करेंगे कि आपको हमेशा क्या करना है, इस कंडीशन में अगर आपकी गाड़ी आए तो देखिए, पहले तो या तो कोई सुरक्षित जगह पर आप रुक जाइए, और नहीं रुकने को जगह मिल रही है और कंडीशन में है थोड़ी और गाड़ी चलाने के लिए, तो आप उस गाड़ी को चलाइए। ठीक है दोस्तों, तो अभी हम गाड़ी चला रहे हैं और इसमें आप ये देख पाएंगे कि ये जो प्रॉब्लम आई है, तो आपके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम या घटना ना घटे तो उसके लिए आपको क्या बचाव रखना है। ठीक है, तो वो आपको बिल्कुल लास्ट में आपको देखने को, अभी आपको दिखाता हूँ तुरंत कि इसमें जो पहिए में आवाज़ एक तो कैसी आ रही है, और वो आपको लास्ट में पता चलेगा कि इसमें समस्या है किस चीज़ की। ठीक है ना, तो चलिए। तो जैसा कि भाइयों आप लोगों ने देख पाया होगा कि पहिए में काफ़ी आवाज़ ज़्यादा थी और काफ़ी ख़तरनाक आवाज़ थी। ये हो सकता था कभी इससे कोई ज़्यादा बड़ी बात भी हो जाए। उससे पहले हमने, देखिए, मिस्त्री साहब एक हमने फ़ोन पर ही बुलाया है अपनी एक कंडीशन पर, और वो बेचारे आ चुके हैं यहाँ पर, और यहाँ पर हमने गाड़ी खड़ी कर दी है और अब ये पहिए को खोल करके देख रहे हैं कंडीशन क्या है। नेक जैसे अभी हमारा सफ़र थोड़ा सा दूर है तो इसलिए हमने मिस्त्री को बुला लिया फ़ोन पर, और ये कितनी चलने की कंडीशन में है या बिल्कुल ही हो सकता है कहीं खड़ी करके आपको जाना पड़े, तो इस कंडीशन को देखने के लिए मिस्त्री ने पहिया खोल लिया। अब इन्होंने बताया कि इसका जो बेरिंग हब होता है वो उसका टूट चुका है, यानी ख़राब हो चुका है। और आप देखो, सन्नाटा है बिल्कुल रोड पर और आपको कोई भी नहीं दिख रहा होगा यहाँ पर। ठीक है, बिल्कुल अभी लखनऊ एक्सप्रेसवे से हमने गाड़ी उतारी नीचे और यहाँ कोई भी नहीं है। लेकिन अब इसका जो बेरिंग हब टूटा हुआ है, इसको हम देखिए, अब सुबह हम इसको उसी कंडीशन में लेकर के हम सुबह अब मैकेनिक के पास लेकर के आए और ये हब इसमें चेंज होगा। ठीक है दोस्तों, अब ये हब इसको हम चेंज कराएंगे, फिर ये गाड़ी एक बार फिर से रनिंग कंडीशन में आ जाएगी। इसकी हब की जो कॉस्टिंग है 2000 रुपये है। अगर आपकी भी गाड़ी इस तरीके से ब्रेक डाउन होती है, आप तुरंत इस हब को चेंज करा दें और आवाज़ आने से पहले अपनी गाड़ी को बचाएँ। ठीक है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। नमस्कार।